ये वीडियो मनोरंजन के लिए है, दिल पे बिल्कुल मत लेना। वीडियो को लाइक कर देना। काजल आ गया बेरोजगार। तू आज फिर आ गया। मच गया शोर, गलियां में मच गया शोर। आज मेरे देखो सानी देवा। बाबूजी, अब मैं बेरोजगार नहीं हूँ। बाबूजी, मैंने 4 भैंसें बांध ली हैं और एक साइकिल भी ले ली है। बाबूजी, सुबह सुबह दूध बेचने जाता हूँ। बाबूजी, मैं काजल से बहुत प्यार करता हूँ। देख भाई, बिल्कुल ठीक करया। 2 भैंस मैं भी बांधूंगा। बाबूजी, मुझे काजल का हाथ चाहिए। क्या काजल का हाथ एक मिल्कमैन को दे दूं? ऐसा नहीं होगा। काजल का हाथ ग्रुप डी वाले को मिलेगा। बाबूजी, मेरा ग्रुप डी में भी हो जाएगा। मैं कोचिंग ले रहा हूँ बाबूजी। मैं दिन रात मेहनत कर रहा हूँ। फिर वैसा ना कौन देखा भाई। एक बार काजल को बुला दो। आ गई। तो कुर्सी पे बैठ जा, इसने मैं देखूंगी। काजल, मैं बुड्ढे से कह रहा हूँ काजल का हाथ मुझे दे दो। ये बुड्ढा मान ही नहीं रहा है। अरे पगला गयो का? अच्छा कैसे हाथ मांगेगा? ऐसे कोई हाथ देता है क्या? मेरा हाथ तुम्हें नहीं मिलेगा। क्या? तुम चाहते हो हम तुम्हारे भैंसों को नहलाएं, उनको चारा डालें, उनका दूध निकालें? नहीं होगा ऐसा। लड़की बिल्कुल सही कह रही है, ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। मैं तुमसे शादी नहीं करूंगी। मैं शादी करूंगी यूपी पुलिस वाले से। उनका रिजल्ट भी आ चुका है। काजल, एक दिन हमारा एग्जाम भी होगा काजल। अरे काहे झूठे तसल्ली दिए? अरे 1 साल तो हो गया। काहे का एग्जाम हुआ? ग्रुप डी का एग्जाम अब कभी नहीं होगा, समझे तुम? और मैं शादी करूंगी सिर्फ यूपी पुलिस वाले से। मामला बिगड़ेगा भाई। मत बोलो कि अब मैं यूपी पुलिस वाले से शादी कर रही हूँ और तुम सिर्फ भैंसों का दूध निकालना, भैंसों को चारा डालना, भैंसों को नहलाना, समझे तुम? देखो लड़ेंगे ये। अगर ऐसा था तो फिर क्यों मेरे फॉर्म भरे? क्यों मुझे मिल्कमैन बनाया? ताकि आज तुम कह सको कि तुम सिर्फ शादी करोगे यूपी पुलिस वाले से। नहीं काजल, नहीं, तुम्हारी शादी सिर्फ मुझसे होगी, मुझसे। भाई सारे वीडियो लाइक कर